अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, बिलाल आटप की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं एक नई वीडियो जो कि आपको बहुत पसंद आएगी। तो आपको बताते चले, आज हम जिस टॉपिक पे वीडियो बना रहे हैं वो ये है कि आज हम 125 2011 मॉडल का इंजन बना रहे हैं। उसके बारे में आपको फ़िटिंग शिटिंग का बताएंगे कि वो हमने फ़िटिंग की है, उसका कौन कौन सा काम करवाया है जिसकी वजह से साउंड इसकी खामोश हो जाएगी, आपकी इल्म में भी इजाफ़ा होगा। और चलते हैं आप वीडियो की जानब, आपको जो जो चीज़ें रिपेयर की हैं वो बताते हैं। तो अभी हम आते हैं वेट की तरफ। हमने आज इसका न्यू वेट बनाया है, देख सकते हैं ये न्यू बैरिंग, और ये वेट हमने रिपेयर करवाया है। उसके बाद ये बैरिंग दोनों न्यू डलवाए हैं खराद वाले से। उसके बाद ये केम गरारी देख सकते हैं ये न्यू है। इसको अब हम फिट करते हैं और आपको साथ साथ ये बताते चले कि इसका गेयर का मसला नहीं था, इसलिए हमने ये गेयर को खोला नहीं है। ये गेयर पहले से ही ऑलरेडी हमने जैनमन जैसे फिटिंग थी उसको छेड़ा नहीं है, क्योंकि गेयर का मसला नहीं था, राड की आवाज़ थी जिसकी वजह से हमने खोला है। ये देख सकते हैं ये इजीली बैठ गया है। इसके बाद हम आपको बताते हैं कि इसका मेन पल्ला, इसमें चीज़ें सारी कंप्लीट है, हमने जैन वगैरह भी रख लिया है। और आपको ये बताते हैं, जब आप फिटिंग कर रहे हो ना, हमने ये पेट्रोल से इसको धोया है, तो थोड़ा थोड़ा इसको मोबिल जो है ना आप इसको लगा दिया करें। और ये सारा मैंने आयल जो है वो लगा दिए। मोबिल कह रहे आयल कह रहे एक ही चीज़ है। तो ये थोड़ा थोड़ा मैं, क्योंकि ये फिटिंग के टाइम थोड़ा सा जो है सही तरह बैठ जाता है, थोड़ा मसला वगैरह नहीं होता। तो अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इसको हम पल्ले को बैठाएंगे। ये देख सकते हैं, ये इसको साथ साथ आपने ये चेक करना है ये हार्ड तो नहीं हुआ। ये देख सकते हैं बिल्कुल मलाई की तरह है ये चीज़ें। इसके बाद हम ये अभी इसके काबले लगाएंगे इस काबले। और आप जो भी भाई अगर इंजन इसको फिटिंग कर रहा हो तो सबसे पहले आप देख लिया करें काबला कोई टूटने वाला तो नहीं, पहले पता चल जाता है। अगर काबला कमजोर हो तो आपको अंदाजा हो जाएगा। तो हम ये साथ साथ देखूंगा मैं भी कि काबला कोई इसमें कोई जो है टूटने वाला तो नहीं है। तकरीबन मुझे सारी सही नजर आ रही है, और ये हमें फिर करते हैं। टाटा की बात, दो ट्रेन काबले ये भी चाहिए। मतलब मैं जो है ना वीडियो बना दियो पे वीडियो बना दो, दो बोलते हैं गाया देना, गाया ना देना। और ये काबला होता है, तो इस तरह फिट करना होता है। ये आपको सामने लेके आते हैं। ये भाईजान ये इसकी गियर शाफ्ट है जो कि अब हम इस पे बैठाएंगे। साथ हमने चेक भी किया है कि इसमें कोई मसला तो नहीं है, ये इसमें कोई मसला नहीं है। इंशाल्लाह नेक्स्ट जो वीडियो होगी आपको गियरों के बारे में बताएंगे, शाफ्ट वगैरह के बारे में बताएंगे कि उसमें कोई मसला हो तो आप क्या क्या काम करें तो किससे वो हल हो जाएगा। तो वैसे हमारा जो नंबर है वहाँ पे लगा होता है, यूट्यूब पे हमारा नंबर भी है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं। किसी भाई का गियर का मसला है या कोई मसला है तो वो आप कांटेक्ट करके हमसे मशवरा वगैरह ले सकते हैं। इंशाल्लाह आपका मसला बहुत आसानी दूर होगा। जिस भाई का में अभी हम क्लच बक्सा जोड़ने लगे हैं, ठीक है, इसका जो क्लच फोक्स है ये बताते हैं हमारे किसी भाईजान ने जो है इसको ना टूल लगवा के ना इसको वो कर दिया है, थोड़ा सा ना इसका जो
साइज़ जो है बड़ा कर दिया। अब इसमें हम अल्ट्रेशन करेंगे इंशाल्लाह। पहले भी हमने जो 2 अल्ट्रेशनें की हैं क्लच प्लेटों वाली, वो इंशाल्लाह कामयाब गई हैं। ये भी हम अल्ट्रेशन करेंगे, वो आपको साथ साथ बताएंगे कौन सी अल्ट्रेशन करते हैं ताकि ये अपनी जैनवन जगह पे आ जाए। तो पुराना क्लच बॉक्स थी, तो आपको ये बताते हैं कि ये हमने सबसे पहले क्लच प्लेट इसको बिठा दिए। उसके बाद हम ये प्रेशर प्लेट लगाइए, इसके ऊपर हम एक और प्रेशर प्लेट डालेंगे ताकि डबल प्रेशर प्लेट हो जाए। ये 2 इसमें प्रेशर प्लेट आ गई। उसके बाद फिर हम प्रेशर प्लेट डालेंगे। उसके बाद फिर इसकी प्रेशर प्लेट डालते हैं। उसके बाद फिर क्लच प्लेट डालते हैं। उसके बाद फिर इसकी प्रेशर प्लेट डालते हैं। उसके बाद फिर इसकी देख सकते हैं। इसके बाद फिर इसकी प्रेशर प्लेट और फिर क्लच प्लेट। ये अब इसकी अपनी जैनवन जगह पे आ गई है। इसके बाद हम इसको बढ़ाते हैं। ये चीज़ इसमें अब ये है कि क्लच प्लेट ज़ोर भी सही मारेगी। उसके बाद हमारी तरफ जो पहाड़ी इलाका है वो उसमें ज़रा पिक सही होती है, चढ़ाइयाँ वगैरह जो होती है ना वो इजीली चढ़ती है, बाइक तंग नहीं करती। दूसरे तीसरे गियर में भी जो है ना चढ़ाई चढ़ जाती है। ये आपको ये बताते चले, पहले इससे पहले जो हमने जो अल्ट्रेशन की थी क्लच बॉक्स में, उसमें हमने 2 क्लच प्लेटें डाली थी। वो हमारी वीडियो यूट्यूब पे होगी, जो भाई हमारा देखने वाला उसको ये बताते चलें कि वो हमारा माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त हमारा तजर्बा हुआ था। तो अभी ये हमने 2 प्रेशर प्लेटें डाली हैं, इस वजह से कि इसका फोक्स जो है वो किसी भाई मकैनिक ने जो है ना उसको टूल लगवा के ना और उसका जो टाइमिंग होती है उसको ख़त्म कर दिया है। इस वजह से वो क्लच प्लेट अगर हम जेन्युइन हालत में डालते तो ये जो है ना शोर नहीं मारती, बाइक चढ़ाई वगैरह नहीं चढ़ती, सीधे रोड पे तो ठीक होती वैसे। तो इस वजह से हमने ये इसमें 2 प्रेशर प्लेटें डाली हैं और ये तजर्बा देखते हैं कि इंशाल्लाह कामयाब होता है कि नहीं है। साथ साथ आपको ये भी बताते चलेंगे। ये देख सकते हैं, अभी हमने बोलना फिट कर दिया सारा। अब ये 4 सही होते हैं, स्लीवर लगाएंगे, उसके बाद टिकी है, टिकी लगा के आपने एक चीज़ का बहुत गौर करना है। ये जो काबले टिकी होते हैं कार को बराबर टाइट करना है, एक भी ज़रा सा जगह टाइट होगा ये टिकी टूटने का खतरा होता है। एल्पम कूपे, ये एल्पम कूपे जिसको हम अभी इसका जो नट होता है 4 नकों वाला, 4 नकों वाली गोटी लगती है, वो आपको बताएंगे उसको टाइट करने का तरीका। इसको ऑयल पंप कूपा कहते हैं और इसके ये जो इसका है ये ऑयल पंप है।
इसको काबले को हमने अभी टाइट कर दिया है। इसके बाद हम ये इसकी टिक्की लगाएंगे। टिक्की के बाद हम तकरीबन हमारा ये काम यहाँ पे अब इसका ख़त्म हो गया। क्लच साइड का ये सारी चीज़ें फिट हो गई हैं। तो उसके बाद हम ये इसकी दूसरी तरफ जानब जाएंगे, जो केम गरारी वाली साइड होती है वो फिटिंग बताएंगे। फिर सिलेंडर, उसके बाद हेड का बारे में आपको समझाएंगे। सिलेंडर के जो है राकर वगैरह बैठाने आपको बताएंगे। तो इंशाल्लाह हमारी वीडियो भी मुकम्मल होने वाली है और उसके बाद हमारा जो काम है वो भी ख़त्म होने वाला है। आपको ये बताते चले कि अब इसके जो राकर है वो जेन्युइन है, बिल्कुल ठीक है। और इसकी जो पिन है वो कटी हुई है। आपको ये बताता हूँ, ये कटा हुआ निशान वीडियो के अंदर आ रहा होगा, आपको बताते। ये देख सकते हैं, ये कटी हुई है सारी। इसकी वजह से हम ये पिन जो है अभी न्यू डालेंगे। ये पिन इसमें डालेंगे ताकि इसकी जो प्ले है वो ख़त्म हो जाए। इसमें देखें, ये प्ले बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। वो जो इसका पुराना है उसके अंदर इसमें प्ले है, ये देख सकते हैं। ये देख सकते हैं, प्ले आपको नज़र आ रही होगी। इसके अंदर इसका प्ले नहीं है, ये देख सकते हैं। तो अब इसकी फिटिंग करते हैं। इसमें इसको बढ़ा दिया। इसकी जो देखिए आप, प्ले बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। ताकि अब ये मोटरसाइकिल इंशाल्लाह बहुत प्यारी साउंड होगी, टुक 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 करेगा। गाड़ी जो हम इसके अंदर बिठाते हैं, फिक्स करते हैं इसको। ये देख सकते हैं, इसकी टाइमिंग हमने बराबर की है। इसकी टाइमिंग हमने बराबर कर दी है। अभी उसके बाद पिन लगाएंगे। जी सर, क्या लेते हैं इसकी, ये आपको बताते चले। इसमें जो है कि केम गरारी जो हमने डाली है नई, ये जो पिन है हमने खराद वाले से ओवर साइज़ की लेके आए हैं। ये इसके अंदर जो पुरानी पिन थी वो आपको दिखाते हैं, वो ढीली थी। इस वजह से हमने जो है ये इसमें ओवर साइज़ की, ये जो पुरानी पिन थी ये आप चेक कर सकते हैं, इसके अंदर ढीली थी। इसकी फ़िटिंग जो है ढीली थी। इस वजह से हमने इसको ना, जो पिन जो हमने दूसरी लेके आए हैं वो ओवर साइज़ की लेके आए हैं। जो केम गरारी नहीं ली है उसके साथ जो आती है वो तो
ओवर साइज़ की नहीं होती, वो स्टैंडर्ड साइज की होती है। इसको ओवर साइज़ की इस वजह से डाली है कि ये पिन ढीली होती है, उसके बाद गरारी जो है ना दागी भी होती है, और उसमें जो मसला मसाइल आते हैं वो आवाज़ वगैरह आती है। ये अभी के बाद हमने खोला था, इसका पिस्टन ठीक था, फिर इसको हमने रेंगे ही नहीं डाली हैं, जो कि नंबर उसका था 0 नंबर स्टैंडर्ड सेट स्टैंडर्ड नंबर की जो थी रेंगे डाली हैं। और इसके बाद ये फिट करने के बाद हम सिलेंडर को इसके अंदर बिठाएंगे, फिर इंशाल्लाह इसका हेड लगाएंगे, तो फिर हमारी जो है काम भी मुकम्मल होने वाला है, तो वीडियो भी मुकम्मल। ये लाक लगाना ज़रूर चाहिए, इसमें गलती नहीं होनी चाहिए, और आप कोशिश किया करें इसमें कपड़ा वगैरह रख लें ताकि लाक जो है वो इंजन के अंदर ना गिरे, फिर उसकी वजह से हमें इंजन दोबारा खोलना पड़े। ठीक है जी, ये बैठ चुका है, ये देख सकते हैं। ये हमने आयल स्लीव के अंदर थोड़ा सा आयल इसके अंदर लगाया है, और इसके बाद थोड़ा सा हम रिंगों पे भी लगा देते हैं ताकि बैठने में कोई मसला ना करे। इसके बाद ये हमने गैस किट रखा है इसका, और ये इसके 4 स्क्रू ये हो चुके हैं, ये 4 जो इसको नट है ये लगा रहे हैं। उसके बाद आपको ये बताते चले कि ये हमने पहले इसलिए फिट किया है कि ये गलती की इसलिए किया कि आपको बताने के लिए कि इसके अंदर जो होती है वाशर होती है वो आपने लाजमी डालनी है। उसके बाद इस साइड की वाशर और वो काबला लगाना है। उसके बाद ये चारों स्क्रू टाइट करेंगे। इसका टैपर कवर लगाएंगे तो
इंशाल्लाह ये हमारी वीडियो यहाँ पे मुकम्मल हो चुकी है। हमने आज ये जो है फिटिंग कर चुके हैं, सारी बाइक की सारी सेटिंग कर चुके हैं, इसके इंजन को फिट भी कर दी है, सारी सेटिंग करके अब आपको लास्ट में इसकी आवाज़ सुनाएंगे। साउंड माशाल्लाह बहुत प्यारी साउंड बनी है, आपको भी मज़ा आएगा साउंड सुन के। और आपको साउंड सुनाते हैं। भाईजान आपने ये सारी हमारे जितने भाई देखने वाले हैं साउंड चेक की है और बड़ा ज़बरदस्त साउंड आया है। ठीक है, हमारी वीडियो यहाँ पे मुकम्मल हो चुकी है। इंशाल्लाह नेक्स्ट हाज़िर होंगे आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह निगहबान।